आसला पाणीपाग को नहीं सबुठारु बड़ खबर। आगामी 4 दिन पर्यंत राज्य में विभिन्न स्थान में वर्षा घड़घड़ी को नहीं पाणीपाग विभाग देला येलो वार्निंग। तेज चलतु जाना नहीं कौन रही संपूर्ण रिपोर्ट। ता पूर्व सब्सक्राइब करनियंतु ओडिया टीवी दुनिया को एवं पाखरे आसुथिबा बेल आइकन टी को प्रेस करनियंतु सर्वप्रथम आम नुआ वीडियो देखिबा पाई। तेबे केन्द्रर सूचना मुताबक आसंता 7 तारिख पर्यंत राज्यर विभिन्न स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह प्रतिदिन किछि वर्षा हेबार संभावना रही। 4 और 7 तारिख दिन राज्य में वर्षार परिमाण रहिबो अधिक। तेबे आसंता काली जगतसिंहपुर, कटक, ढेंकानाल, खोर्धा, केउझर और मयूरभंज आदि जिले में किछि अंचल में प्रबल वर्षार संभावना रही। सेहिपरि बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, नयागढ़, गंजाम, गजपति, सुंदरगढ़, देवगढ़, अनुगुल, बौद्ध और कंधमाल आदि जिले में स्वल्परु मध्यम धरणर वर्षा हेब। सेहिपरि 5 तारिख दिन बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, कटक, जगतसिंहपुर, खोर्धा, पुरी, नयागढ़, गंजाम, गजपति, कोरापुट, मालकानगिरी, नवरंगपुर, संबलपुर, सुंदरगढ़, देवगढ़, केउझर और मयूरभंज आदि जिले में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा हेब। 6 तारिख दिन भी राज्यर केतेक स्थान में स्वल्परु मध्यम धरणर वर्षा हेबार रही संभावना। 7 तारिख दिन वर्षार विस्तृति और परिमाण बढ़ियो बोली केन्द्र पक्षरु कहा जायछि। तेबे पाणीपाग विशेषज्ञ सुरेंद्रनाथ पशुपालक कहते वर्तमान राज्य में मौसुमी दुर्बल रही। एवं विभिन्न स्थान में होता परिचालन जनित वर्षा आसंता 12 तारिख पर्यंत जारी रहिबो। 13 तारिख लघुचाप जनित वर्षा कारण पागरे परिवर्तन आसिबो। आकलन करा जाउछि कि 12 तारिख में विशाखापट्टनम दूर में पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर एक घूर्णिबलय सृष्टि हेबो। परे एहा अधिक घनीभूत होई लघुचाप रे परिणत हेबो। एहा प्रभाव रे 13 तारिख 2 ରୁ 3 दिन पर्यंत वर्षा हेबो। एही लघुचाप प्रभाव रे संपूर्ण दक्षिण ओडिसा रे प्रबल वर्षा हेबो। एथिसह जुलाई 10 तारिख में राज्यर पश्चिम पवन परिवर्ते पूर्व पवन बहिबा आरंभ होइजिबो। 10 तारिख लघुचाप हेबा पर्यंत भुवनेश्वर समेत उपकूल अंचल गुड़िक सर्वाधिक तापमात्रा वृद्धि जोगु गुळुगुळी अनुभूत हेबो। तेबे राज्य में 4 दिन को नहीं रही पाणीपाग अपडेट। आगकू पाणीपाग को नहीं नुआ नुआ खबर जानिबा पई चाहूतले आम सहित कनेक्ट रहंतु। वर्तमान आपनक अंचलर पाणीपाग को नहीं कौन रही स्थिति हमकु कमेंट सेक्शन में जणांतु। वीडियो को लाइक शेयर करंतु। से पर्यंत मु रहिली नमस्कार।